नमस्कार दोस्तों, आपका फिर एक बार स्वागत है हमारे YouTube चैनल माय आर्ट कट्टा पे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं फिर एक बार आप सबको याद दिलाता हूँ, अभी भी अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल माय आर्ट कट्टा को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि हम जब भी नया वीडियो पोस्ट करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन आएगा। हमारे चैनल को लाइक कीजिए और आपके फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। मैनमेड ऑब्जेक्ट्स में हमने लिया है एक इलेक्ट्रिक हीटिंग जार, वाटर हीटिंग जार, और नेचुरल ऑब्जेक्ट्स में लिया है कोकोनट और स्वीट लाइम। हमने ऑब्जेक्ट ड्राइंग के इस वीडियो के फर्स्ट पार्ट में देखा था कि इस सेट को कैसे ड्रॉ करना है। जिन्होंने ये वीडियो नहीं देखा है वो अभी भी हमारे चैनल पर जाकर इसका वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस सेट को पोस्टर कलर्स में कैसे कलर करना है। See carefully how to use strokes while coloring coconut. आपको ये भी देखना है कि हीटर का जो स्टील का मेटल का पार्ट है उसका जो इफेक्ट है वो किस तरह से ग्रे और वाइट कलर के शेड्स में किया है। पोस्टर कलर्स जनरली पैचेस में दिए जाते हैं, सो वॉच फुल वीडियो केयरफुली विदाउट स्किपिंग इफ यू वांट टू लर्न हाउ टू कलर इन पोस्टर कलर्स।
अगर आपको आगे भी वीडियो देखने हैं तो हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।
अगर आपको आगे भी वीडियो देखने हैं तो हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए।